दोस्तों हमको ये पता चल रहा है मोबाइल पूरा हीट हो रहा है, पूरा मोबाइल हीट हो रहा है। आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले फर्स्ट तो लगाना है। आपको कैसे चेक करना है, आपको पूरे तरीके से चेक करना है, क्योंकि मोबाइल चेक करा देते कितने शॉट है। मैं आपको मशीन ही दिखा देता हूँ। तीन 381% शॉट, ठीक है। इसका इतना शॉट है दोस्तों, देखिए। ठीक है दोस्तों, और ये वाला दिखा देता हूँ। ये तो ग्राउंड हुआ है, ये दोनों ये सप्लाई है। ठीक है दोस्तों, हम बैटरी लगा दिए। अब पता करेंगे दोस्तों कैसे गर्म हो रहा है हीट। लीड दिखाना कहाँ? अरे ये तो कट नहीं रहा इससे फोन, जैसे कॉल काटनी होती है ना वो कट नहीं हो रही है। अब इसकी दुकान बंद है। ये भी वही सब, ये वाला मैंने कहा जब इससे आपको ये चेंज करना पड़ेगा। आपको ये गर्म हो गया, इसको चेंज। कितने की है? ठीक लगा लो सामने नहीं है। अरे इसमें क्या है ना, समझ गया। इसमें 60 रुपये में सैंतीस है ना, 85 हो गया। ठीक है, पंडो कलर है। दोनों महीना 5-5। ओके, कोई टच नहीं लगा हुआ है।